नमस्ते साथियों, मोबाइल रिपेयरिंग की नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे पास आया है सैमसंग का A32 मॉडल जिसकी चार्जिंग पिन ख़राब है। तो इसमें टाइप सी की पोर्ट चार्जिंग पिन है। तो ये देखिए दोस्तों, ये फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है। कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है इसमें। तो सबसे पहले हम इसका चार्जिंग बेस चेंज करेंगे। तो आइए देखते हैं ये। तो सबसे पहले हम इसको इजेक्ट करेंगे, पत्ते को, डिस्प्ले के पत्ते को इजेक्ट करेंगे। पत्ते को इजेक्ट करने के बाद हम इसका चार्जिंग पिन दूसरा लगाएंगे। दूसरा चार्जिंग पिन लगाने के लिए इसको हम पीसीबी स्टैंड में क्या कहते हैं, होल्ड करेंगे। हाँ, होल्ड करने से पहले सबसे पहले ये दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है कि इस माइक को या सेंसिटिव कंपोनेंट को ढक देना है। तो ढकने के लिए हम यूज करेंगे सिल्वर टेप। आप डॉक्टर टेप का भी यूज कर सकते हैं इसमें, जो हमारे बिगनर्स भाई लोग हैं। ये थोड़ा कॉस्टली होता है, इसलिए मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा सिल्वर टेप। तो डॉक्टर टेप थोड़ा सा जो फ्लक्स छोड़ता है इसलिए कम, लेकिन हीट रेसिस्टेंट है। सस्ते में हीट रेसिस्टेंट चाहिए तो डॉक्टर टेप आप यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिव्यू है, हमारा खुद का तजुर्बा है। आप इसको कर सकते हैं यूज डॉक्टर टेप। तो सबसे पहले इसमें हम टेप लगाएंगे दोस्तों, फटाफट टेप लगाएंगे। सेंसिटिव कंपोनेंट जैसे कि ये इसका ये एलसीडी जैक, इसमें हम टेप लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, और इसका ये भाग है ऑडियो जैक का, जिसमें हम अपनी लीड या ईयरफोन लगाते हैं, कुछ भी कह लीजिए आप। ये देखिए दोस्तों, लग गया ना। इसके बाद हम इसको पीसीबी स्टैंड में होल्ड करेंगे। होल्ड करने के बाद मोबाइल को रखेंगे साइड में दोस्तों। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे फ्लक्स पेस्ट। देखिएगा दोस्तों, आप बचा के यूज करिएगा। जो नए टेक्नीशियन हैं उनसे माइक में ये फ्लक्स पेस्ट चला जाता है, इससे माइक ख़राब हो जाती है। तो आप बचा के करिएगा भैया, बढ़िया से टेप लगा के करिएगा, चाहे ये टेप चाहे डॉक्टर टेप, ताकि इसमें फ्लक्स ना जा सके। तो इसके लिए सबसे पहले हम एसएमडी का हीट रखेंगे 300, और 300 या 320। अगर नए टेक्नीशियन हैं, हीट थोड़ा कम रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, इससे हमारी बोर्ड की सेफ्टी रहती है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा। और बाकी जो जो एक्सपर्ट हैं उनके लिए 320, 350 कुछ भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो अपने हिसाब से यूज कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले हम इसका एयर को रखना है 2 पे। हमारे पास 857 DW है, और इसको एक जगह ठहराना नहीं दोस्तों, इसको हीट बराबर क्या कहते हैं ये देते रहिए।
तो दोस्तों ये देखिए, हलाता ही है ये दोस्तों। इसमें देख लीजिए कि आपका ये निकला। हिलाते जाइए दोस्तों, ठहराना नहीं, नहीं तो पीसीबी का सत्यानाश हो जाएगा दोस्तों। हलाते जाएं दोस्तों जब तक ना निकले। तो दोस्तों ये निकल नहीं रहा है, पंखा चल रहा है, इसलिए इसलिए इसको थोड़ा टाइम लग रहा है दोस्तों। तो इसलिए हम हवा इसकी ठहराते जाएंगे। ठहराना नहीं दोस्तों, फिर भी कितना भी टाइम लगे। या तो आप इसका हीट बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो हम 1 सेकंड दोस्तों इसका हीट बढ़ाएंगे, 320 करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, निकल गया इसका चार्जिंग पिन। तो अब इसमें इसमें लगा है यूवी ग्लू। यूवी ग्लू को साफ़ करने के लिए फिर वही असेंबली को हम 300 पे रखेंगे। उसके बाद ये पेन टाइप कटर लेना है। पेन टाइप कटर लेने के बाद इसको थोड़ा सा हीट देके आराम आराम से दोस्तों निकाल देना है। ये देखिए निकल गया ना। उसके बाद क्लीनर लेना है। हमारे पास मैक्स पामा का 530 है, आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं या पेट्रोल यूज कर सकते हैं। उसके बाद 300 350 डिग्री सेंटीग्रेड वाला सोल्डिंग आयरन लेना है। तो 350 सेंटीग्रेड पे गर्म होने वाला सोल्डिंग आयरन लेंगे। उसके बाद हम ये 1 इंच का टुकड़ा काटेंगे इसमें रिसोल्ड वायर का, इतना बड़ा सा। दोस्तों मेरी कटर थोड़ा सा ख़राब हो गई, इसलिए जल्दी नहीं कर पा रहा, माफ़ी चाहेंगे। उसको पेस्ट में लगाएंगे, फ्लक्स पेस्ट में लगाएंगे। लगाने के बाद याद याद घुमा देना दोस्तों। ये हो रहा है ना दोस्तों, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये देखिए हो रहा है ना दोस्तों।
ये हो गया दोस्तों। तो फिर से वही क्लीनर लेंगे, इस पे मारेंगे, साफ करेंगे फटाफट इसको। उसके बाद दोस्तों हम लेंगे शोल्डर वायर 0.4 mm, 0.4 mm का शोल्डर वायर लेंगे और इस पे ऐसे लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, जिसका लेग जहाँ बैठता है वो भी इसी चक्कर में वो हो गया, भर गया, उसमें भी रांगा चला गया। तो उसको इसके लिए रांगा हम इसका फिर से उठाएंगे। तो उसके बाद हम लेंगे UB559, बहुत ही अच्छा शोल्डर पेस्ट, फ्लक्स पेस्ट है। इससे पहले हम इसको क्लीन कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, उसके बाद दोस्तों इसको हम क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद आइए ले चलते हैं हम आपको माइक्रोस्कोप पर। ये देख लीजिए दोस्तों, इसका एक एक पॉइंट में शोल्डर लग गया है। इसके बाद आपको ले चलते हैं माइक्रोस्कोप पर। तो ये देखिए दोस्तों, हम माइक्रोस्कोप पर आ गए हैं। इसके बाद हम अपनी चार्जिंग पिन को बैठाएंगे। बैठाने के बाद इसके चारों लेगों में हम शोल्डर वायर की मदद से सोल्डिंग करेंगे। तो ये ठीक से बैठा नहीं दोस्तों, इसको फिर से बैठा लेते हैं। पीसीबी स्टैंड को थोड़ा अपने हिसाब से एडजस्ट करके इसको बैठा लिए। बैठाने के बाद दोस्तों इसको हम अपनी चिमटी से होल्ड करेंगे दोस्तों। पॉइंट टू पॉइंट मिलाकर अपनी चिमटी से होल्ड करेंगे। होल्ड करने के बाद फिर इसके लेगों में, चारों लेगों में सोल्डिंग करेंगे। ये एक हो गया ना दोस्तों। फिर साइड वाले लेग में सोल्डिंग करेंगे। इसको ट्वीजर की मदद से थोड़ा नीचे की तरफ दबा देंगे दोस्तों। दबा के फिर अगले वाले लेग में सोल्डिंग करेंगे। सोल्ड करने के बाद दोस्तों फिर हम शोल्डर वायर
को लगाकर फिर चारों लेग को एक बार फिर से बढ़िया से सोल्डिंग करके तब आगे प्रक्रिया पूरी करेंगे, ताकि हमको आगे कोई दिक्कत, ताकि हमारी चार्जिंग पिन पीसीबी पर हिले ना, नहीं तो पॉइंट इधर उधर वेल्डिंग हो जाएंगे। फिर उसके बाद दोस्तों हम 183 डिग्री सेंटीग्रेड वाला सोल्डर पेस्ट लगाएंगे, जो कि मेरे पास मैकेनिक है दोस्तों। आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं, मार्केट में बहुत सारे हैं, रिलाइफ का, सनशाइन का, कोई भी आप यूज कर सकते हैं। इसको दोस्तों हम एहतियात से बढ़िया से आराम से लगा लेंगे सोल्डर पेस्ट को। सोल्डर पेस्ट को लगाने के बाद हम 350 डिग्री सेंटीग्रेड वाला एसआई टाइप का सोल्डरिंग आयरन लेंगे। उसके बाद धीरे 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 इसके एक एक पॉइंट में सोल्डरिंग आयरन लगाएंगे, ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। इसकी सोल्डरिंग करेंगे, फिर इसको दोबारा उलट सिमत में इसको फिर से सोल्डरिंग करेंगे। 2 से 3 बार यही प्रोसेस करना होगा दोस्तों। ये मेरा खुद का तजुर्बा है दोस्तों, इससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो आप ध्यान से पूरा वीडियो को देखिएगा। करते जाएंगे। ध्यान रहे दोस्तों, चार्जिंग कोई भी एक पॉइंट पे ज़्यादा देर टिकाना नहीं है, नहीं तो चार्जिंग के अंदर की प्लास्टिक जल जाएगी या पिघल के पॉइंटों में आ जाएगी। ये हो गया ना दोस्तों, वेल्ड हो गया। अब इसके बाद हम इस पे क्लीनर डालेंगे दोस्तों। क्लीनर डाल के इसकी अच्छी से सफाई करेंगे दांतों वाले ब्रश से। आप कोई सा भी ब्रश इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं तो यही पहले करता था मंजर, अब इसको रिटायरमेंट दे दिया हूँ, अब इस काम में लगा दिया हूँ। फिर उसके बाद UV 559 फ्लक्स पेस्ट लगाएंगे। फ्लक्स पेस्ट लगाने के बाद हम इसकी फिर से सोल्डिंग करेंगे दोस्तों। चाहे तो आप टेम्परेचर बढ़ा भी सकते हैं, 380 डिग्री कर सकते हैं। इसको भी दोस्तों 2 से 3 बार इस प्रक्रिया को हम करेंगे, ताकि ताकि हमारे पॉइंट में कोई कमी न रह जाए। फिर से करेंगे दोस्तों इसको। ये मेरा तजुर्बा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा चार्जिंग पिन इसका। अगर जैसे जैसे हम कर रहे हैं आप वैसे करेंगे तो इसमें आपको नाकामी नहीं हासिल होगी। आप ध्यान से सुन के इसको एक बार में ना समझ में आया दोस्तों, 2 बार वीडियो देख के आप ये काम करिएगा, तो बिल्कुल आपका काम 100% सही होगा। ये मेरी गारंटी है दोस्तों। फिर उसके बाद दोस्तों हम इसको क्लीनर से साफ़ करेंगे। फिर क्लीनर डाल के ब्रश से साफ़ करेंगे इसको। साफ़ करने के बाद दोस्तों फिर से इसको हम पेट्रोल से साफ़ करेंगे। ये हमको कुछ कम इस पे फ्लक्स दिखाई दे रहा है, ये पेट्रोल से हम साफ़ कर दिए। ये देखिए दोस्तों, लग गया, हो गए ना सारे पॉइंट
ये क्या कहते हैं, जुड़ गए ना। बहुत ही अच्छा, ये देख लीजिए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम एक एक पॉइंट का मुआयना करेंगे अपनी ट्वीजर की मदद से, हिलाकर देखेंगे कि चार्जिंग पिन एकाक एकाक पॉइंट में सोल्डिंग बचा तो नहीं हुआ है, न लगा हुआ हो। तो ये देखिए दोस्तों, सारे पॉइंट आपस में मेल्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों हम इसको फिर से क्लीन करेंगे पेट्रोल की मदद से। दोस्तों आप चाहे तो फाल्कन का 530 ले लीजिए या पेट्रोल ही रखिए। नए यूजर्स को मैं पेट्रोल ही रिकमेंड करूँगा। जो नए नए रिपेयरिंग वाले बंदे हैं, मैं उनको पेट्रोल वाला ही ऑप्शन रिकमेंड करूँगा, क्योंकि वो सस्ता पड़ेगा और अच्छा भी रहता है, बहुत क्लीन बहुत करता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हमारा चार्जिंग जैक लग के तैयार है। तो अब इसको हम मोबाइल में लगाएंगे, लगा के चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी ये उतारेंगे, जैक की टेप उतार के चेक करेंगे। ऐसे लगा रहने देंगे, बाकी सारा टेप लगा रहने देंगे। उसको चेक करेंगे, थोड़ा सा इसको ब्रश से क्लीन कर लेंगे, ताकि जो इधर उधर कण वगैरह बैठे हों सब निकल जाए। ताकि हमारा लगाने के बाद अब हम चार्जिंग को इंसर्ट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, होने लगा ना दोस्तों। तो मोबाइल बहुत ही डाउन था दोस्तों। तो ऐसी ऐसी और सारी वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें दोस्तों। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री शंभू दोस्तों, जय श्री राम।